वी लव आवर स्टे एट लोहागढ़ रिजॉर्ट. यहाँ पर हॉस्पिटैलिटी बहुत ही अच्छी है. फूड क्वालिटी इज़ वेरी गुड. बहुत अमेजिंग. सब हमको जो भी मिलता था हमको ग्रीट करता था, वो चीज़ हमें बहुत अच्छी लगी. और स्टाफ बहुत सपोर्टिव था. रात को 2 बजे भी अगर हम पानी मंगा रहे तो विद इन 3-4 मिनट्स हमको पानी मिल रहा था. कुछ भी सर्विस थी, एनीथिंग वाज अवेलेबल एनी टाइम. सो मुझे ये चीज़ बहुत अच्छी लगी यहाँ की. और दे वेरी गुड प्रॉपर्टी. वी एंजॉयड आवर स्टे. 2 दिन का हमको पता भी नहीं लगा. और वी विल मिस आवर स्टे ओवर हियर फॉर नेक्स्ट फ्यू डेज डेफिनेटली. कैन यू से समथिंग? Yeah, it was very good and the stay was very comfortable. Staff was very good. So overall, it was amazing. It was an amazing experience. And Thank food you. was super Food amazing. Was lovely food. फूड बहुत ही अच्छा है. मतलब बहुत अच्छा लगा मेरे को. खाना बहुत अच्छा था. थैंक यू.